अल्लाह तक पहुंचने का रास्ता है मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी में आ जाओ, उनकी जिंदगी अपना लो, उनके तरीके अपना लो, उनके रास्ते पर चलो, उनके गुलाम बन के चलो कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे हैं। दुनिया और आखिरत बनानी है तो मोहम्मदी बनना पड़ेगा। ला इलाहा इल्लल्लाह पासपोर्ट है और मोहम्मदुर रसूलुल्लाह वीजा है। जन्नत का पासपोर्ट ला इलाहा इल्लल्लाह और जन्नत का वीजा मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। इन्नल जन्नत हुर्रिमत अलल अंबिया हत्ता अदखुलहा। सारे नबियों पर जन्नत हराम है जब तक मैं न चला जाऊं।